दोस्तों, ये गरीब लड़की किसी को देख रही होती है। तभी एक औरत खाना खाकर उठती है। तभी वो गरीब लड़की दौड़ कर जाती है और उसका खाना खाने लगती है। लेकिन तभी रेस्टोरेंट की मालकिन वहाँ पर आती है और उसके मुंह से निवाला छीन लेती है। लेकिन वो गरीब लड़की कहती है, मुझे भूख लगी है, प्लीज मुझे दे दो। लेकिन वो रेस्टोरेंट मालिक अंदर जाती है और एक नया और फ्रेश खाना लाती है और उस लड़की को देती है। फिर वो लड़की बड़े मन से खाने लगती है। फिर वो रेस्टोरेंट की मालकिन कहती है, तुम्हें जब भी भूख लगेगा दोबारा से आना खाना, मैं तुम्हारी खिला दूंगी, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। दोस्तों, इस भली रेस्टोरेंट मार्केटिंग के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है।